17 जनवरी 2021। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इस उम्मीद के साथ कि आप लोग अपने अपने घरों में अच्छे अच्छे कामों में मसरूफ़ होंगे, वीडियो का आगाज़ करता हूँ। आज की वीडियो का मौजू है कि स्काई सीड स्टोर से जब आप ऑर्डर करवाते हैं तो जब पार्सल आपको मिल जाता है तो उसको अनबॉक्स करके चेक करना कि जो चीज़ आपने ऑर्डर करवाई थी, जो तस्वीरों में आपने देखी थी, एग्जैक्ट वही चीज़ आपको मिली है या फिर ऑर्डर की तस्वीरों के अंदर जो है वो कुछ और जो आपको इन्होंने भेजा वो कुछ और है। तो इसके लिए सबसे पहले तो हम अपना लिफाफा पलटाते हैं। इसके पीछे आपको एक क्यूआर स्कैन मिल जाएगा, टोटल प्राइस मिल जाएगी जो आपने पे करनी है, और स्काई सीड वालों का कंटेंट मिल जाएगा जिन्होंने आपको भेजा है ये पार्सल। तो चलें, बाहर वाले हिस्से में इतना ही था। अब इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर हमें जो मिला है वो क्या क्या है। तो इसको हमने खोल लिया है। सबसे पहले इसके अंदर जो चीज़ मुझे नज़र आई वो थी ये लेबल्स, प्लांट नेम के जो से टैग होते हैं उसकी स्टिक्स हैं ये, जिसके अंदर मुझे रेड कलर और ब्लू कलर मिला है। तो मैंने सिर्फ इसमें ब्लू कलर ऑर्डर करवाया था, लेकिन इन्होंने साथ रेड कलर भी दे दिया है। लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि सिर्फ अगर ब्लू कलर होता तो मेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो जाता तो ज़्यादा बेहतर हो जाता। तो इसके बाद यहाँ पे हमारे सीड्स आ जाते हैं, जिसके अंदर पहले वाइट एग प्लांट्स हैं राउंड शेप वाले, अप्रॉक्सीमेट 40 सीड्स का ये पैक है जो मैंने ऑर्डर करवाया था। और इसके बाद आ जाता है स्वीट मार्जोरम, जो कि ऑरिगेनो की एक नस्ल है। तो नाजरीन, बीज तो हमें वही मिले हैं जो उनसे मैंने ऑर्डर करवाए थे, एग्जैक्टली वही हैं। तो इसके बाद अगर आप आ जाएँ तो नीचे आपको एक कागज़ मिल जाएगा। इसको अगर आप खोल के देखें तो ये आपका एक स्काई सीड वालों की तरफ से बीज का बिल है। तो इसके अंदर हर चीज़ की क्वांटिटी, इसकी यूनिट प्राइस, इनका टोटल करके, शिपिंग के चार्जेस डाल के इसका टोटल करके आपका एक बिल बना दिया हुआ इनने। और ऊपर आपका अपने बारे में मालूमात उनकी जो आपने उनको दी थी वो है। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो दूसरे नंबर पे मैंने जो उनसे लेबल करवाए थे वो येलो कलर के थे 20, लेकिन इन्होंने मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए एसएमएस करके और कॉल करके बाद में बता दिया था कि हमारे पास जो से येलो कलर वाले हैं वो बाई चांस ही थोड़ी देर पहले लास्ट पीस पड़ा हुआ था, वो ख़त्म हो गए हैं। तो तस्वीरें भेज के इन्होंने मुझे उसके अंदर ब्लू वाले दिखाए थे, लेकिन रेड वाले नहीं थे दिखाए। तो मैंने कहा था आप ब्लू वाले ऐड कर दें, 30 रुपये इसके चार्जेस उन्होंने कहा था ज़्यादा आएंगे क्योंकि ब्लू वाले येलो वालों से थोड़े से महंगे हैं। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, आप कर दें इसको ऐड। तो बाकी तो सब कुछ मेरी मर्ज़ी के मुताबिक मुझे पहुंच गया। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।